तो आज हम लोगों का फ़ोन फाइनली आ गया है। इसको आज हम लोग खोलते हैं। और ये मोबाइल हाथ से गिर रहा है। ओ ये है इसका केस कवर। इसको खोलते हैं। इसको खोलो बच्चे। और ये सिलिकॉन का केस है, बाहर आ गया हम लोगों का। बहुत ही प्यारा केस है। अब आते हैं असली चीज़ पे। ये देखिए मेरे दोस्तों, ये उसके बाद ये कैमरा है, कुछ डॉक्यूमेंटेशंस भी थे इसमें, उसको आप छोड़िए। बाकी ये फ़ोन पूरा हम लोगों का आ चुका है। इसको ऑन कर देते हैं, थोड़ा ऑन कीजिए इसे। जी हाँ, ये चल भी रहा है, बहुत ही अच्छा है। मज़ा आ गई, मज़ा आ गई।